के वाला है तुम दोनों एक वाला लगा वीडियो बना रहा हूँ। हेलो गाइस, हमें ना ये देखिए, ये एक चक्के पे रोक के अब इसको हम चलाएंगे। ये हो चुका है, ये हमारा पॉकेट टाइट टॉमी का ये लगाया हमने। एक एलंकी वाला हमने इसलिए लगाया क्योंकि एलंकी वाला मजबूत होता है। देखो जी तो मानना एक बार आज कैसा टाइप करा तुम्हारे ने, ये वाला ही मार दो तो एलंकी है। अब ये बोल्ट हमने इसलिए लगाया क्योंकि ये बोल्ट काफ़ी टाइम तक इसको झेले रखेगा। ये देखिए, इसको धो के